हेलो फ्रेंड्स, मेरी वीडियो में आप सभी दोस्तों का स्वागत है। मेरा नाम है अय्यूब सैफी। दोस्तों, आज मैं आपको दीवान बॉक्स बनाकर दिखाऊंगा 6x4 का। चलते हैं वर्कशॉप पर और वीडियो शुरू करते हैं।
भाई।
दोस्तों हम आपको दीवान के प्रोसीजर में पॉलिश नहीं दिखा पाए। हम आपको आगे और किसी वीडियो में पॉलिश दिखाएंगे और बाकी आगे का अपना कार्य शुरू करते हैं। दोस्तों इस तरह से जो दीवान मैंने आपको पूरे प्रोसेस के साथ बनाकर दिखा, इसमें जो टोटल कॉस्ट आती है वो लगभग 16,000 से 17,000 के दरमियान आती है। दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको हमारी वीडियो बहुत ही मज़ा आएगा। हमारी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो में आपका बहुत बहुत शुक्रिया।